Assalamu alaikum to everyone. Welcome to back for my YouTube channel, Worship for this tutorial. And most welcome for once again. And I have selected here topic today by which I am going to deliver the presentation from this side, that is the Cuban Missile Crisis as an arena of the Cold War. When we deal the arena of the Cold War, there are different places जहाँ पर हम arenas of Cold War की बात करते हैं. Take the example of, for example, हम बोलते हैं कॉन्गो क्राइसिस, बर्लिन ब्लॉकेड, और वी कैन से वियतनाम वॉर, और वी कैन से नॉर्थ कोरिया साउथ कोरिया क्राइसिस. सो दीज आर नोन एज द प्लेसेस फॉर द एरियाज ऑफ द कोल्ड वॉर. एंड टुडेज़ टॉपिक इज दैट इज द क्यूबन मिसाइल क्राइसिस एज एन एरिना ऑफ द कोल्ड वॉर. सो बिफोर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द क्यूबन मिसाइल क्राइसिस, सो आई थिंक इट्स वेरी रिक्वायर्ड एंड इंडिस्पेंसेबल to give short introduction regarding the Cold War politics. And we say that after the second end of the Second World War, the whole world was divided between two blocks. From one side, there was the USA, and from another side, there was the USSR. That means, from one side, USA, and another side, USSR. This was a block, and this was another block. That means, whole world was divided between two blocks. One was USA, they were promoting that ideology of the capitalism. And USSR, they were promoting their ideology, that's known as socialism. Socialism is that ideology in which the state controls the economy. And capitalism is that ideology in which there is no intervention of the state in economic affairs. And this Cold War, it's also known as it was the Cold War, it was the Narrow Game War, it was the Spy War, or we can say it was a war of propaganda, it was an ideological war, it was a political propaganda war. So this is all about the short introduction regarding the Cold War. And according to the P.T. Jawaharlal Nehru, one of the charismatic and one of the great leader as far as Indian history is concerned, Nehru defined his Cold War. It was a war in which bullet was not fired and blood was not shed. That means, according to Nehru, he defined his Cold War in which bullet was not fired. Nehru, according to P.T. Nehru, bullet was not fired and blood was not shed. Fired and shed. जहाँ पर गोली नहीं चली, तो with the result वहाँ खून नहीं बहा गया. So this is a definition of the P.T. Jawaharlal Nehru, one of the main definition and one of the important definition regarding the Cold War politics. And before going to discuss about the Cuban Missile Crisis, here we have to discuss regarding some basic factors regarding the Cuba. The capital of the Cuba, that is the Havana. And Cuba is known as the sugar bowl of the world. Two things we have to remember here, which we have to discuss in the topic further. One thing is Cuba is known as the sugar bowl of the world, and another point is here Cuba was the colony of Spain for 4 centuries. तो उसके बाद क्यूबा आजाद होती है, इंडिपेंडेंट बन जाती है. जो हम आज प्रेजेंट क्यूबा की बात करते हैं एज एन इंडिपेंडेंट स्टेट, उस वक्त क्यूबा आजाद हुआ विद इन द सपोर्ट ऑफ द यूएसए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका. दैट मीन्स अगर क्यूबा आजाद हुआ तो इसमें सबसे ज्यादा वाइटर रोल किसने अदा किया, that is the USA, United States of America. So now, here I am going to discuss about today's topic. The Cuban Missile Crisis of October 1962. This Cuban Missile Crisis is October 1962. May ye hua. That means it was erupted in October 1962. Actually, it was a crisis. Crisis Cuba ki thi. But crisis was, it was a crisis within the Cuba. But it was crisis between two blocks. एक तरफ से अमेरिका था यूएसए एंड दूसरी तरफ से यूएसएसआर था. और जो यूएसएसआर की बात है यहाँ पर, यूएसएसआर की बात है यूनाइटेड सोशलिस्ट सोवियत रिपब्लिक, ये एक कंट्री नहीं थी. इट वाज मेड ऑफ 15 कंट्रीज, उज़्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, रशिया, ऐसे एंड सो अदर मैनी कंट्रीज, नियर अबाउट एग्जैक्टली 15 कंट्रीज है यहाँ पर जो एक यूएसएसआर ब्लॉक को बनाती थी. एंड जो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस से, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस में क्या था, इसमें ऐसा लग रहा था डायरेक्ट एंड कन्फ्रंटेशन वॉज बिटवीन यूएसए एंड यूएसएसआर. डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन थी,
यूएसए अपोज कर रहा था, डायरेक्ट फ्रंट कर रहा था किसको, यूएसएसआर को, और यूएसएसआर किसको फ्रंट कर रहा था डायरेक्ट, यूएसए को। तो दैट मीन ऐसा लग रहा था शायद अब कोल्ड वॉर नहीं रहेगा, अब कोल्ड वॉर शायद ये टर्न हो जाएगा इंटू हॉट वॉर, इंटू एक्चुअल वॉर, इंटू द न्यूक्लियर वॉर। ये दो जो ब्लॉक्स थे जिन्होंने पूरे वर्ल्ड को डिवाइड किया दो ब्लॉक्स में, एक तरफ से यूएसए था, दूसरी तरफ से यूएसएसआर था। तो दैट मीन्स ब्रिक, ऐसा लग रहा था शायद अभी न्यूक्लियर वॉर हो जाएगा, न्यूक्लियर वॉर। दैट मीन्स ब्रिक मीन्स ये एज, ऐसा लग रहा था ये एज पे है, बॉर्डर पे है, किसके बॉर्डर पे है, ये बॉर्डर है और एज है किस पे, न्यूक्लियर वॉर पे। शायद अब कोल्ड नहीं रह जाएगा, अब यहाँ पर हॉट वॉर आ जाएगा जिसमें न्यूक्लियर वेपन्स का इस्तेमाल हो जाएगा। आइलैंड ऑफ क्यूबा इन द कैरिबियन लोकेटेड इन डिस्टेंस 19 किलोमीटर फ्रॉम यूएस स्टेट ऑफ फ्लोरिडा। आइलैंड ऑफ क्यूबा इन द कैरिबियन, जो क्यूबा का आइलैंड है कहाँ पे, कैरिबियन पे। ये कितना दूर है फ्लोरिडा से, देखो दो चीजें यहाँ पे है, वन थिंग इज दैट फ्लोरिडा, ये है फ्लोरिडा, फ्लोरिडा इज इट्स अ स्टेट इन अमेरिका, यूएसए में एक स्टेट है, और यहां से कैरिबियन सी है, कैरिबियन आइलैंड ऑफ क्यूबा इन द कैरिबियन, जो आइलैंड क्यूबा में है, एक मतलब कैरिबियन में है, ये कितना दूर है फ्लोरिडा से, ये 90 किलोमीटर दूर है। दैट मीन 90 किलोमीटर डिस्टेंस की दूर से, अगर फॉर एग्जाम्पल ये यहां पर है, कौन है, कैरिबियन आइलैंड में क्यूबा यहां पर है और यहां पर है, दैट इज द फ्लोरिडा, दैट इज द स्टेट इन द अमेरिका। सो अगर डिस्टेंस हम देखेंगे, इट इज ओनली 90 किलोमीटर डिस्टेंस फ्लोरिडा से कैरिबियन आइलैंड में क्यूबा, और क्यूबा से क्यूबा से कैरिबियन आइलैंड से, मतलब डिस्टेंस वो जा सकते हैं, कहां पे पूछ सकते हैं, दैट इज द फ्लोरिडा। यू आर टेकिंग कीन इंटरेस्ट इन द अफेयर्स ऑफ क्यूबा सिंस मिडिल 19th सेंचुरी। अगर मिडिल 19th सेंचुरी की बात करेंगे, जो अमेरिका था ये बहुत ज्यादा इंटरेस्ट रखता था किसमें, क्यूबा के इंटरनल अफेयर्स में, चाहे वो पॉलिटिकल अफेयर्स हो, चाहे वो सोशल अफेयर्स हो, चाहे वो इकोनॉमिक अफेयर्स हो। यूएसए वॉज टू मच इंटरेस्टेड ड्यूरिंग 19th सेंचुरी, किसके इंटरेस्ट विद इन द इंटरनल अफेयर्स ऑफ द क्यूबा। इन 1898 यूएस फ्रीड क्यूबा फ्रॉम स्पेन, जो मैंने पहले ही बताया था इंट्रोडक्शन में, जो क्यूबा है, क्यूबा ने आजादी कब अटैन की, क्यूबा अटैनर द इंडिपेंडेंस इन 1898, जब ये आजाद हुआ, किससे आजाद हुआ, स्पेन से, लेकिन आजाद किसने कराया, इट वॉज यूएसए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। आफ्टर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर यूएसए अडॉप्टेड द पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरवेंशन, लेकिन जो ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ, दैट मीन्स फर्स्ट वर्ल्ड वॉर कब स्टार्ट होता है, 1914 से लेकर 1918 तक, जो ही फर्स्ट वर्ल्ड वॉर स्टार्ट खत्म होता है, तो इसके बाद यूएसए क्या पॉलिसी यहां पर अडॉप्ट करता है, यूएसए अडॉप्टेड द पॉलिसी दैट्स नोन एज नॉन इंटरवेंशन, नॉन इंटरवेंशन मीन्स अब यूएसए ने ऐलान किया, आज के बाद हम इंटरवेन नहीं करेंगे, आज के बाद हम इंटरवेंशन नहीं करेंगे, किस पे, इंटरनल अफेयर्स ऑफ द क्यूबा। एंड आफ्टर द सेकंड एंड ऑफ द सेकंड वर्ल्ड वॉर यूएसए इन्वेस्टमेंट इन क्यूबा स्टार्टेड डिक्लाइनिंग। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के बाद यूएसए क्या कर रहा था, यूएसए ने क्या किया, पॉलिसी ऑफ नॉन इंटरवेंशन, हम इंटरवेन नहीं करेंगे, लेकिन जो सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म होता है 1945 में, यूएसए क्या कह रहा है, यूएसए अब कहता है कि आज के बाद, मतलब आज के बाद हमारी इन्वेस्टमेंट्स क्यूबा में नहीं होगी। दैट मीन जो इन्वेस्टमेंट यूएसए क्यूबा में करता था वो डिक्लाइन हुआ, वो इसके मतलब उसमें वो डिमिनिशन आएंगी, उसमें वो डिक्लाइनिंग आएगी, अब यूएसए वाले कह रहे हैं आज के बाद हम वहां पर इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे, लेकिन उसके बाद भी यूएसए कह रहा है अगर हम इन्वेस्टमेंट क्यूबा में नहीं करेंगे, अगर हम स्टॉप भी इन्वेस्टमेंट करेंगे, हम उन्होंने मतलब अनाउंसमेंट की हम यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आज के बाद नहीं करेंगे, लेकिन उसके बाद भी यूएसए वाले दावे के साथ बोल रहे हैं कि फिर भी हमें प्रीडोमिनेंट पोजीशन है क्यूबा पे। क्यों प्रीडोमिनेंट पोजीशन है, बिकॉज उनको पता था अगर क्यूबा स्पेन, अगर क्यूबा आजाद हुआ है, अगर क्यूबा आजाद हुआ है 1898 में, ये विद द ब्लेसिंग ऑफ यूएसए के साथ हुआ, तो यूएसए को दिमाग में ऐसा एक कंसेप्ट था, हमने उनको आजाद किया है, अगर हम कुछ भी नहीं करेंगे लेकिन फिर भी उन पर हमारी डोमिनेंट पोजीशन रहेगी। इन 1952 बितास्ता हु हैव सर्वड एज द प्रेसिडेंट ऑफ क्यूबा फ्रॉम 1940 टू 1944।
जब हम बात करेंगे यहाँ पर 1952 में हियर मीन्स 1952 में प्रेसिडेंट बन जाता है, प्रेसिडेंट पीओसी, प्रेसिडेंट ऑफ क्यूबा, सिंपल फॉर्म पीओसी मीन्स प्रेसिडेंट ऑफ क्यूबा। 1952 में प्रेसिडेंट ऑफ क्यूबा बन जाता है बितोस्ता बन जाता है, ये बन जाता है वहां पर प्रेसिडेंट। 1940 to 1944 ये बन जाता है प्रेसिडेंट ऑफ क्यूबा। ही एस्टैब्लिश्ड ए रीजन ऑफ टेरर, लेकिन जो इसकी जो 1940 से लेकर 1944 तक, दैट मीन्स फोर इयर्स, ये फोर ईयर जो वहां पर ये रूल करता है, इट वाज जस्ट अ टेरर। दैट मीन्स इसकी जो हुकूमत थी उसमें ऐसा था जैसा दहशत था, क्योंकि ही वॉज नॉट अकाउंटेबल टू द पीपल, ये जो करता था उसकी अपनी मनमानी थी वही करता था ये। एंड ही लॉस्टेड 1959 आफ्टर दैट फिडेल कैस्ट्रो स्टार्ट्स। लेकिन जो ये बितोस्ता था एज अ प्रेसिडेंट, ये रहता है वहां पर ओनली फॉर 1959। जो ये 1959 है तो इसकी मतलब ये पॉलिटिकल मतलब वी कैन से जो इसके बाद ये होता है, उसके बाद नया वहां पर आता है, जो नया लीडर उनका आता है, तो दैट इज नोन एज द फिडेल कैस्ट्रो। फिडेल कैस्ट्रो दैट मीन्स यहाँ पर कौन एंड हो गया, यहाँ पर एंड हो गया बितोस्ता। बितोस्ता यहाँ पर खत्म हो रहा है, अब नया कौन आ गया क्यूबा में, दैट इज फिडेल कैस्ट्रो। कैस्ट्रो क्लोज कंट्री टू यूएसएसआर, लेकिन जो कैस्ट्रो था, कैस्ट्रो ने क्या किया, कैस्ट्रो क्लोज हो गया यूएसएसआर से। यहाँ पर मैं थोड़ी डिफरेंस आप लोगों को बताऊंगा ताकि आपको प्रॉब्लम न होगी। बितोस्ता एंड कैस्ट्रो, जो बितोस्ता था ये क्लोज किसका था, यूएसए का। जो इसका इकोनॉमी किसके साथ मतलब ये किसके इकोनॉमी क्लोज के साथ थी, इट वाज द एलए टू यूएसए। इनकी इकोनॉमी किसके क्लोज है, यूएसए के साथ। लेकिन यहाँ पर कैस्ट्रो आया, कैस्ट्रो ने यहाँ पर चैलेंज किया, इसने अपनी इकोनॉमी और अपनी फ्रेंडशिप किसके साथ रखी, यूएसएसआर के साथ। एंड आफ्टर दैट कैस्ट्रो स्टार्ट्स, ही स्टार्ट कैस्ट्रो क्लोज कंट्री टू यूएसएसआर इन 1961 ही हिमसेल्फ डिक्लेयर्ड एज मार्क्सिस्ट। तो इसके बाद क्या होता है, जो कैस्ट्रो है ना, कैस्ट्रो इसके बाद क्या कहता है, फिडेल कैस्ट्रो इसके बाद क्या कहता है, 1961 में फिडेल कैस्ट्रो कहता है दैट आई एम माइसेल्फ ए मार्क्सिस्ट, आई एम हिमसेल्फ ए मार्क्सिस्ट। तो ये कहता है मैं मार्क्सिस्ट हूं, दैट मीन मार्क्सिस्ट की आइडियोलॉजी क्या थी, दैट वाज अ कम्युनिज्म, अ कम्युनिस्ट आइडियोलॉजी। ये कह रहा था मैं मार्क्सिस्ट हूं, जो इसने कहा मैं मार्क्सिस्ट हूं। और अगर हम यहां पर बात करेंगे ये कम्युनिज्म की किसकी आइडियोलॉजी थी, इट वाज द आइडियोलॉजी ऑफ द यूएसएसआर, एंड यूएसए की आइडियोलॉजी क्या थी, दैट वाज द आइडियोलॉजी ऑफ द कैपिटलिज्म। तो जो ही उसने यहां पर कह दिया कि मैं हूं मार्क्सिस्ट, तो यूएसए वालों को थोड़ा बहुत मतलब दिमाग में शक होने लगा, और जिसने कहा है मैं मार्क्सिस्ट हूं, तो दैट मीन्स विद द रिजल्ट ये अपनी कंट्री की सारी सिस्टम, सारी रिलेशन किसके साथ रखेगा, ये रखेगा यूएसएसआर के साथ, यूएसएसआर ब्लॉक में जाएगा, तो इससे हमें प्रॉब्लम हो जाएगी। बिकॉज जो मार्क्सिस्ट की आइडियालॉजी है वो कम्युनिज्म एंड कम्युनिज्म, इट वॉज प्रोमोटेड एंड प्रोपोगेटेड बाय द ब्लॉक, दैट ब्लॉक वॉज नोन एज द यूएसएसआर ब्लॉक। ही ट्राइज टू कैप्चर होल पावर, उसने सारा पावर कैप्चर किया विद इन हिज हैंड, किसने, फिडेल कैस्ट्रो ने। उसने सारा पावर, चाहे पॉलिटिकल पावर हो, इकोनॉमिक पावर हो, या और कोई पावर हो, मिलिट्री पावर हो, उसने सारा पावर अपने हैंडों में कैप्चर किया। उसने कहा फिडेल कैस्ट्रो है, सारा पावर फिडेल कैस्ट्रो है, और फिडेल कैस्ट्रो सारा पावर है। दैट मीन्स अगर सारा पावर देखेंगे वो खुद एक फिडेल कैस्ट्रो है, और अगर हम फिडेल कैस्ट्रो की बात करेंगे वो खुद एक फिडेल कैस्ट्रो नहीं है बल्कि एक पावर भी है। ही एबॉलिश्ड ऑल पॉलिटिकल पार्टीज इन क्यूबा, जो ही आया, जो इसने अपनी हुकूमत स्टार्ट की वहां पर कहा क्यूबा में, उसने पहले तमाम मतलब जितने भी पॉलिटिकल पार्टीज थी क्यूबा में, उसने सारी पॉलिटिकल पार्टीज को एबॉलिश किया। उसने कहा यहाँ पर कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं रह जाएगी आज के बाद, क्योंकि जहां पर फिडेल कैस्ट्रो है वहां पर पॉलिटिकल पार्टीज की जरूरत नहीं है। कैस्ट्रो ट्राइज एस्टैब्लिश द वर्स्ट एक्ट ऑफ डिक्टेटरशिप, जब हम डिक्टेटरशिप की बात करते हैं वहां पर क्या होता है, वहां सिविल लिबर्टीज की बात हो जाएगी, व्हेन वी डील अबाउट द डिक्टेटरशिप, जब हम डिक्टेटरशिप की बात करते हैं वहां पर फ्रीडम नहीं होती है, वहां पर सिविल लिबर्टीज की बात नहीं होती है, वहां पर राइट्स की बात नहीं होती है,
वहां पर जस्टिस की बात नहीं होती। दैट मींस ऑल दीज बेसिक कॉन्सेप्ट रिगार्डिंग द डेवलपमेंट ऑफ इंडिविजुअल, ये सारे वहां पर कर्ब हो जाते हैं, ये सारे वहां पर खत्म हो जाते हैं। किस में? डिक्टेटरशिप में। और फिडेल कैस्ट्रो वहां पर क्या एस्टैब्लिश कर रहा था? डिक्टेटरशिप। लेकिन कौन सी डिक्टेटरशिप? जो सबसे वर्स्ट टाइप की डिक्टेटरशिप थी। कैस्ट्रो ऑल्सो ट्राई टू फ्री दियर इकोनॉमी एंड मेक टूवर्ड्स द यूएसएसआर। अगर मैंने इससे पहले भी कहा था, बेतास्ता के वक्त क्यूबा की इकोनॉमी ये किससे जुड़ी थी? इट वाज यूएसए एंड नाउ फिडेल कैस्ट्रो की बात है यहाँ पर, उसने अपनी इकोनॉमी को किनके हवाले किया? दैट इज टुवर्ड्स यूएसएसआर। तो उसने कहा हमारी इकोनॉमी रहेगी अंडर द कंट्रोल अंडर द हैंड्स ऑफ, लेकिन किससे? यूएसएसआर से, न कि यूएसए से जो बेतास्ता के वक्त में थी। And he made Cuba satellite state of USSR. उसने क्यूबा को सैटेलाइट स्टेट बना दिया यूएसएसआर के साथ। लेकिन बेतास्ता के वक्त में क्या थी क्यूबा की इकोनॉमी? बेतास्ता के वक्त क्यूबा की इकोनॉमी थी, इट वॉज अ सैटेलाइट स्टेट। बेतास्ता ड्यूरिंग द रूल ऑफ बेतास्ता पीरियड क्यूबा वॉज अ सैटेलाइट स्टेट ऑफ द यूएसए, एंड नाउ ड्यूरिंग द रूल ऑफ द फिडेल कैस्ट्रो बेतास्ता क्यूबा इज द सैटेलाइट स्टेट ऑफ द यूएसएसआर। नाउ व्हाट इज अ सैटेलाइट स्टेट? सैटेलाइट स्टेट क्या होती है? देखो सैटेलाइट स्टेट क्या होते हैं डियर फ्रेंड्स, सैटेलाइट स्टेट वो स्टेट होती है, फॉर एग्जाम्पल पहली तो ये इंडिपेंडेंट स्टेट होती है, पहले तो ये इंडिपेंडेंट स्टेट होती है, जो इंडिपेंडेंट स्टेट होती है उसके बाद ये इतनी ताकतवर नहीं होती, इतनी स्ट्रांग नहीं होती, ये कमजोर होती है। दैट मीन जो इनकी इकोनॉमिक सिस्टम प्लस पोलिटिकल सिस्टम ये किसके हैंड में रहता है? स्ट्रांग कंट्री में। That means, जी बेतास्ता जो ये फिडेल कैस्ट्रो के दौर में उसने अपनी कंट्री उसने अपनी स्टेट को बना दिया सैटेलाइट स्टेट ऑफ यूएसएसआर। आज के बाद अगर क्यूबा में बेतास्ता कहता है आज के बाद अगर क्यूबा में पॉलिटिकल सिस्टम को डेवलप करना है, इकोनॉमिक सिस्टम को डेवलप करना है, हाउ टू डेवलप द इकोनॉमिक सिस्टम, हाउ टू डेवलप द इकोनॉमी ऑफ द क्यूबा, या हाउ टू डेवलप द पॉलिटिकल सिस्टम ऑफ द क्यूबा, ये हम डिसाइड नहीं करेंगे। ये कौन डिसाइड करेगा? ये डिसाइड करेगा यूएसएसआर। सो सिंपली सैटेलाइट स्टेट इज दैट स्टेट, मतलब ये इंडिपेंडेंट स्टेट होती है, ये स्ट्रॉन्ग स्टेट नहीं होती है, ये वीक स्टेट होती है, और ये अपने पॉलिटिकल सिस्टम को डेवलप करना, इकोनॉमिक सिस्टम को डेवलप करना, ये खुद डिसीजन नहीं लेती है, बट डिसीजन लेती है कौन लेती है? स्ट्रॉन्ग कंट्री। एंड हियर इज अ स्ट्रॉन्ग कंट्री, दैट इज यूएसएसआर। यूएसए उसके बाद क्या होता है? यूएसए स्टॉपिंग शुगर फ्रॉम क्यूबा। जो ही यूएसए को लगा कि अब उसने मतलब उसने पहले कहा कि मैं मार्क्सिस्ट हूं, अब दोबारा उसने यहां पर सैटेलाइट स्टेट बनाई क्यूबा किसकी? यूएसएसआर की। यहां पर यूएसए क्या कह रहा है? यूएसए एक अप्रोच दिखा रहा है, दैट अप्रोच इज नोन एज, उसने स्टॉप किया शुगर परचेज करना किससे? क्यूबा से। मैंने पहले भी कहा था क्यूबा इज नोन एज शुगर बाय द वर्ल्ड। तो यूएसए ने क्या किया? यूएसए कहा आज के बाद हम शुगर नहीं लेंगे किससे? क्यूबा से, क्योंकि आज के बाद हम स्टॉप करेंगे। जो यूएसए ने स्टॉप किया, दैट मीन डिप्लोमेटिक रिलेशन जो है इनकी, उसमें क्या होगी? डिटोरेशन आ गई, उनकी डिप्लोमेटिक रिलेशन होगी बिटवीन द क्यूबा एंड बिटवीन द यूएसए, तो ये स्टार्ट डिक्लाइन होगी, डिटोरेट होगी फ्रॉम जन 1961। उसके बाद क्या होता है? एंटी कैस्ट्रो क्यूबन दे मूव ओवर फ्लोरिडा। उसके बाद यहाँ पर क्या होता है? तो जो क्यूबा के अपने मतलब लोग थे वहां पर, तो उनको भी नफरत हो गई किसके साथ? फिडेल कैस्ट्रो के साथ। अब उन्होंने कहा कि फिडेल यहाँ पर डिक्टेटरशिप एस्टैब्लिश कर रहा था, हमें फ्रीडम्स नहीं मिल रही थी, हमें राइट्स नहीं मिल रहे थे, हमें जस्टिस नहीं मिल रही थी, हमें इक्वालिटी में नहीं मिल रही थी। उन्होंने सोचा सो बेटर इज दैट हम कहाँ जाएंगे? हम फ्लोरिडा जाएंगे, जो कितना दूर है क्यूबा से? 90 किलोमीटर। हम क्यूब यूएसए हम कहाँ जाएंगे? हम फ्लोरिडा जाएंगे, फ्लोरिडा इट्स अ स्टेट इन द यूएसए, तो हम वहाँ पर डिस्कस करेंगे कि कौन सी प्लानिंग हम करेंगे ताकि हम फिडेल कैस्ट्रो जो है ताकि हम उसको ओवरथ्रो करेंगे। सो दिस इज द पॉइंट, यहाँ पर स्टार्ट होती है बगावत किसके खिलाफ होती है? फिडेल कैस्ट्रो की। किन कौन से लोग हैं? उसके अपने लोग हैं जो उसके साथ बगावत करते हैं। वाई? बिकॉज वो वहां पर एस्टैब्लिश करना चाहते हैं वर्स्ट टाइप ऑफ द डिक्टेटरशिप। तो जो ही वहां पर वो जाते हैं, वो कहाँ जाते हैं? वो फ्लोरिडा में जाते हैं। तो एट दैट टाइम जो प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका था उसका नाम था कैंडी, इन अप्रैल 1960, अगर हम अप्रैल 1961 की बात करेंगे, एट दैट टाइम द प्रेसिडेंट ऑफ द अमेरिका वाज, दैट वाज अ कैंडी। जो ये
क्यूबा से आए ये लोग, लोगों की एक जमात आई, तो उसको हम नाम देते हैं यहाँ पर CLC. CLC means Cuban Liberation Corps. CLC. C means Cuban, L means Liberation, C means Corpus. That means एक ऐसा फौज आया जिसका मेन मकसद था हम क्यूबा को लिबरेट करेंगे. लिबरेट मतलब मीन्स हियर हम क्यूबा को आजाद करेंगे. किससे आजाद करेंगे? विद इन द वर्स्ट टाइप ऑफ द डिक्टेटरशिप जो प्रमोट कर रहा था फिडेल कैस्ट्रो. अब ये कैंडी के मतलब फ्लोरिडा में गए, वहां पर कैंडी से मिले, तो कैंडी वहां पर उनको क्या कह रहा है CLC वालों को, उन्होंने वहां पर गया कि हम आपको फौज देंगे. प्लस वन थिंग इज हियर, यहाँ पर थोड़ा डिबेट लगता है. यहाँ पर वहां पर कैंडी क्या कहता है, कैंडी वहां पर कहता है हम तो आपको पहले वेपन्स देंगे प्लस सोल्जर्स, हम अपनी फौज देंगे और वेपन्स देंगे. तो ये जो सीएलसी वाले थे उन्होंने क्या कहा कैंडी को, उन्होंने कैंडी को कहा ठीक है आप हमें दीजिए जो हमें लोकल्स है वहां पर, लोकल्स है वहां पर, वो हमें सपोर्ट करेंगे, फुल सपोर्ट करेंगे. क्या करेंगे? फुल सपोर्ट. सो मेन मकसद क्या था? मेन मकसद था हम एक वॉर करेंगे. क्या वॉर करेंगे? वॉर हम करेंगे एंटी कैस्ट्रो वॉर. वॉर का नाम क्या है? वॉर का मकसद ये है हम कैस्ट्रो को यहां से हटाएंगे, हम कैस्ट्रो को यहां से ओवरथ्रो करेंगे. तो अब यहां पर जो क्यूबन की जो एक विंग थी CLC क्यूबन लिबरेशन कॉर्पस, तो उन्होंने कहा हम लोकल हमें सपोर्ट कर रहे हैं, हम वहां पर वॉर करेंगे अगेंस्ट द कैस्ट्रो को ओवरथ्रो करने के लिए. और कैंडी क्या कह रहा है, कैंडी ने 1961 में उनको क्या कहा जो वो फ्लोरिडा में मिले, उन्होंने उनको कहा कि हम वेपन्स देंगे अलॉन्ग विद द सोल्जर. सो मेन मकसद जो यहाँ पर था, इट वॉज अ कॉन्स्पिरेसी बिटवीन द USA एंड द बिटवीन द CLC क्यूबन लिबरेशन कॉर्पस कि हाउ टू ओवरथ्रो द फेडरल कैस्ट्रो. दैट्स व्हाई कोल्ड वॉर इज ऑल्सो नोन एज अ कॉन्स्पिरेसी वॉर. लेकिन जो ही ये मतलब वहां से वापस आए तो उन्होंने वॉर किया, उन्होंने यहाँ पर अटैक किया. किसको अटैक किया? उन्होंने यहाँ पर अटैक किया अगेंस्ट द फेडरल कैस्ट्रो. जो ये फेडरल कैस्ट्रो पर अटैक करते हैं यहाँ पर, तो ये जो वॉर था उनका ये सक्सेसफुल नहीं हुआ, ये फेल हुआ. क्यों फेल हुआ? इसके पीछे दो लॉजिक्स हैं. फेल क्यों हुआ? फेल ये हुआ दो ग्राउंड पे. एक तो कैंडी का सपोर्ट ना मिलिट्री मिली ना वेपन्स, दूसरे तो CLC वालों का वो उनका वो दावा, उन्होंने कहा लोकल हमें सपोर्ट करेंगे, लोकल उसने भी सपोर्ट नहीं किया. विद द रिजल्ट दिस वॉर वॉज फ्लॉप्ड. और इसी वॉर को हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं हम इस वॉर को, हम प्रॉपरली नून कहते हैं. इट इज नोन एज अ बे ऑफ पिग्स मिशन. सो बे ऑफ पिग्स मिशन, इट इज वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट वॉर इन द हिस्ट्री ऑफ द कोल्ड वॉर पॉलिटिक्स. बे ऑफ पिग्स मिशन. तो बे ऑफ पिग्स मिशन का वॉर क्या था? बे ऑफ पिग्स मिशन का ये था, ये जो CLC वाले थे, क्यूबन लिबरेशन कॉर्पस वाले थे, उन्होंने अटैक किया. किस पर अटैक किया? फेडरल कैस्ट्रो पर. तो मेन मकसद क्या था? हाउ टू ओवरथ्रो द फेडरल कैस्ट्रोस टेरर, हाउ टू ओवरथ्रो द फेडरल कैस्ट्रोस वर्स्ट टाइप ऑफ द डिक्टेटरशिप इन द क्यूबा. सो जो ना तो कैंडी का सपोर्ट मिला, ना सामान मिला, ना फौज मिला, तो ना तो लोकल का सपोर्ट किनको मिला? CLC वालों को. विद द रिजल्ट ये ऑपरेशन फेल हुआ था, जिस ऑपरेशन का मेन मकसद था हाउ टू ओवरथ्रो द फेडरल कैस्ट्रो. एंड दिस ऑपरेशन एंड दिस वॉर इज नोन एज अ बे ऑफ पिग्स मिशन. बे ऑफ पिग्स मिशन. एंड इट वॉज ऑल अबाउट टूडेज प्रेजेंटेशन. तो ये भी टॉपिक कम्प्लीट नहीं हुआ. इट वॉज अ फर्स्ट पार्ट ऑफ द क्यूबन मिसाइल क्राइसिस. एंड इंशाल्लाह रहमान सेकंड पार्ट इसका कल मिलेगा. Hope and enjoy my lecture and subscribe my channel. Thanks to all of you. Allah Hafiz.